हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो गाइस, आज का ये जो वीडियो है ये है कफिंग चैलेंज का वीडियो और हम इसको मतलब बार बार लेके आते हैं क्योंकि आप लोगों को पसंद है। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सच में यार, कफिंग चैलेंज करते करते ना मतलब मुझे अभी सच में रियल कफिंग हो रहा है क्योंकि मुझे थोड़ा सा सर्दी हो गया है। मौसम चेंज हो रहा है तो इस वजह से शायद। तो गाइस चलिए रियल कफिंग। कल रात को मैंने बहुत ज़्यादा मतलब मुझे खांसी आया था और तब भी मैं सोच रही थी कि यार सबने मतलब इतना बोला है कि रियल कफिंग करो तो सच सच में मेरा रियल कफिंग होने वाला है। पूजा का टाइम था रात को, मतलब दुर्गा पूजा में हम रात भर मतलब बाहर घूमते रहते हैं और पूजा देखते हैं, पैंडल पे जाते हैं। बंगाल में दुर्गा पूजा हमारे लिए तो बहुत खास है और गर्मी तो मतलब कमी नहीं है। गर्मी का तो कोई पता नहीं, गर्मी जैसा है वैसा ही है। और उसमें हम सज धज के एकदम से पैंडल पैंडल मतलब जाके देखते रहते हैं ठाकुर दुर्गा माता को। तो गाइस इस वजह से मुझे थोड़ा सा सर्दी जुकाम हो गया है कुछ। इतना गर्मी है यार, बहुत ज़्यादा गर्मी कम होने का नाम नहीं ले रहा है। और तो गाइस हमारा ये छोटा सा वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं और इस वीडियो को ज़्यादा लॉन्ग नहीं करेंगे क्योंकि मुझे बहुत सारा काम है। मिलते हैं कल कोई नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।